एग्जाम सिंगरौली में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है कोरोना वायरस। जी हाँ, इस वायरस के बारे में आप सुना होगा। इसी से संबंधित आज हम लेकर आए हैं। इसे ध्यान से देखें और समझें क्या है ये वायरस। चलिए प्रारंभ करते हैं। आप सभी को पता होगा पूरे विश्व भर में कोरोना वायरस का कहर जारी है। ऐसे हालात में कोरोना वायरस के कुछ लक्षण और बचाव के तरीके अपनाए गए हैं। सबसे पहले आपको बता दें, इंसान के शरीर में पहुंचने के बाद कोरोना वायरस फेफड़ों में संक्रमण करता है। इस वायरस का मुख्य लक्षण तेज बुखार है। बच्चों और वयस्कों में अगर 100 डिग्री या 37.7 डिग्री सेल्सियस से अधिक पहुंचता है तभी यह एक चिंता का विषय है। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के मुताबिक कोरोना वायरस से संक्रमित होने पर 88% को बुखार, 68% खांसी और कफ, 38% को थकान होने पर, 18% सांस लेने में तकलीफ होने पर और 14% शरीर और सिर में दर्द होने के साथ साथ 11% ठंड लगने के साथ साथ 4% में डायरिया के लक्षण दिखते हैं। और ऐसे हालात में डॉक्टर के पास जाएं और अपना पूरा चेकअप करवाएं। आइए जानते हैं इस वायरस के लक्षण और बचाव के तरीके क्या हैं। पहला प्रश्न, क्या है कोरोना वायरस? उत्तर, कोरोना वायरस का संबंध वायरस के ऐसे परिवार से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। ताज्जुब की बात है, इस वायरस को अभी तक कभी नहीं देखा गया है। इस वायरस का संक्रमण दिसंबर महीने में चीन के वुहान शहर में शुरू हुआ। जी हाँ, आप जानते हैं चीन के वुहान शहर, यह ऐसा शहर है जहाँ पर लाखों प्रजाति के जीव जंतु इंसान जिंदा ही चबा जाते हैं। आप कई वीडियो व्हाट्सएप, फेसबुक वायरल वीडियो को देख चुके हैं। वहीं से महामारी फैला है। WHO के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 2, क्या है इस बीमारी के लक्षण? उत्तर, इस वायरस के लक्षण फ्लू से मिलते जुलते हैं। इस संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्या उत्पन्न होती है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसीलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। खास तौर पर अधिक उम्र के लोग जिन्हें पहले से अस्थमा, डायबिटीज और हार्ट की बीमारी हो विशेष ध्यान दें। प्रश्न नंबर 3, क्या है इसके बचाव के उपाय? उत्तर, स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। पहला, अपने हाथों को साबुन से अच्छे तरीके से धोएं। दूसरा, खांसते और चीखते समय नाक और मुंह को रुमाल या टिश्यू पेपर से ढक कर रखें। तीसरा, जिन व्यक्तियों को कोल्ड और फ्लू के लक्षण हैं तो उनसे दूरी बनाकर रखें, यानी उनसे दूर ही रहें 2 से 3 मीटर तक। चौथा, अंडे और मांस का सेवन करने से बचें। मांसाहारी बिल्कुल हाथ न लगाएं, मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ। पांचवा, जंगली जानवर के संपर्क में आने से बचें, यानी जो महामारी चल रहा है इनसे दूर ही रहें, तभी आप सुरक्षित रहेंगे। आप सभी इस बात पर ध्यान दें, कोरोना वायरस की पहचान के लिए इन लक्षणों पर गौर करें। पहला, तेज बुखार। दूसरा, सूखी खांसी और कफ आना। तीसरा, सांस लेने में समस्या। चौथा, फ्लू, कोल्ड जैसे लक्षण के साथ साथ डायरिया और उल्टी के लक्षण देखे गए हैं। याद रखिए, सावधानी ही बचाव है। जीवन अनमोल है, इसे व्यर्थ ना गंवाएं। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें। नमस्कार।
बहुत जल्द अगले वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार दोस्तों।